अली को एक पुरानी लाइब्रेरी में वक्त का दरवाजा नाम की अजीब किताब मिलती है। जैसे ही वो किताब खोलता है, एक चमक से वो 1920 के जमाने में चला जाता है। वहां उसकी मुलाकात जोया से होती है, जो उसे बताती है कि यह किताब केवल उन लोगों को मिलती है जो वक्त का राज बदल सकते हैं। दोनों मिलकर एक पुराना झूठ समझते हैं जो उसके गांव को तबाह कर सकता है। वक्त में वापस आके वो लात ओगुन को सच बताता है, मगर जब वो लाइब्रेरी वापस जाता है, किताब गायब होती है, हमेशा के लिए।